में अगर वीडियो बाद में ऑफ कर रही हूँ। गुड इवनिंग एवरीवन। गुड इवनिंग मैम। होप यू आर फिट एंड फाइन। यस मैम। सो आई वुड लाइक टू एक्सटेंड अ वार्म वेलकम टू यू बोथ। थैंक यू मैम। सो नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट शेयरिंग माय स्क्रीन। So, are you able to see the screen? Yes, ma'am. Basic English to professional. Learn English in a fun way. So this would be your learning session in a fun way. You will get lot of exposure in this class. Myself is Ritika. I would be your master trainer. What all things you are going to get by enrolling yourself into this institution? First English Institute with PhD English experts. Like, this is the first institute who is giving you training by PhD English experts. Next is first institute in India having LMS system. This LMS system is learning management system, and we are very proud to say this, that this institute is the first in India who is giving you this learning management system. According to this management system, you will be getting your recorded sessions ever ready through this app. Then is Zoom Live recorded sessions. Whatever sessions I will be teaching you
You can get anytime access to all those sessions and you can clear your doubts if anywhere you are stuck up. Am I clear till now? Okay, ma'am. Clear. If you want me to speak in Hindi, then you can ask me. Don't hesitate to ask. Don't hesitate to ask or raise your queries. Wherever you feel, जब भी आपको लगे कि ये point हमें clear नहीं है, then you must raise a query so that I can solve your query. Okay, ma'am. Next is quality study material and personal support. Every time you will be getting quality study material, which will be very beneficial for you to come up to this level where you can speak fluent English. Can I have active participation from Mr. Vinod Alam? And whenever you face any problem regarding solving any assignment or worksheet, or you want to frame something good in English, you can directly contact me, or you can contact me through this company. Then is English, okay, ma'am. Thank you. English from basic till advanced level. Like, you must be knowing what is your English level till today before joining this institution. You all must be knowing. But I can assure you, by enrolling in this company, your English level will be raised up to the advanced level. Advanced level is where you will not feel hesitation to speak English. जब आपको ये डर नहीं होगा कि मैं English बोल रही हूँ तो कैसे सब कुछ गलत तो नहीं हो रहा उसमें, you will be confident enough by the end of this course. Next is face-to-face speaking sessions. Every day you will be getting chance to speak on different topics. It will help you to develop your speaking skills. Speaking skills develop hona aaj ke time mein bahut zyada zaruri hai. This will enhance your public speaking skills also. Aapko logon ke samne bolne mein koi bhi hichak nahi hogi, hesitation nahi hogi, and you can develop your listening skills also, which will be further help you to get good bangs in your IELTS. So next is online IELTS structure. This is for IELTS structure and as well as for your basic English course. Is it clear? Yes, ma'am. Online classes, like you will have your online classes by staying at your home with your own comfortable zone. Starting will be start with the tips, like how you can have good power on your English language. आपको tips बताए जाएंगे कि आप अपनी English language को कैसे बेटर कर सकते हो. नेक्स्ट इज कंटेंट ऑफ क्लास. आपको प्रॉपर एक सेटअप दिया जाएगा कि दिस वे वी आर गोइंग टू प्रोसीड विद द नेक्स्ट टॉपिक. नेक्स्ट इज एंड विद असाइनमेंट. एक टॉपिक करवाने के बाद आपको असाइनमेंट दी जाएगी एंड दैट असाइनमेंट विल बी हेल्पफुल टू क्लियर योर ऑल द डाउट्स. Next is assignment submitted by you. After doing that assignment, you have to submit that assignment. Topic wise it would be given. जैसे एक टॉपिक हो जाएगा आपको उसकी असाइनमेंट दी जाएगी. Then you have to submit that assignment. Then your assignment will be evaluated by the experts. आपको फिर उस पर रिव्यूज मिलेंगे कि आपने यहाँ पे ये प्रॉब्लम करी है एंड दिस वुड बी द करेक्ट आंसर. दिस विल अगेन हेल्प यू टू डेवलप योर कॉन्फिडेंस.
marks will be given, and then is feedback. Next is feedback will be given to you by email and WhatsApp group. Like आपको आपके mail पे उस आपके assignment का आपको feedback दिया जाएगा. These are the good things you have attempted, and these are the problematic area where you need to work little more hard. उस असाइनमेंट से आपको ये बताया जाएगा कि आपने ये पार्ट असाइनमेंट का बहुत अच्छे से सॉल्व किया है, एंड अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होती है देन यू विल बी गिविंग सॉल्यूशन. बोथ योर फीडबैक विल बी गिवन ऑन योर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी व्हिच यू विल बी रजिस्टरिंग टू विन योर इंग्लिश कंपनी एंड इन योर व्हाट्सएप ग्रुप. Is it clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. That's good. So, next, the first speaking. Like you can see, days are mentioned: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Your class will be 5 days a week, and Saturday will be your mock test. I hope you know what is mock test. Yes, ma'am. Can you please tell me what is mock test? आप बता सकते हैं please? आपको क्या पता है mock test के बारे में? No problem. अगर आप English नहीं बोल सकते कोई बात नहीं, speak in Hindi. हिंदी नहीं आती, आप पंजाबी में भी बात कर सकते हैं. I have no idea, ma'am. मॉक टेस्ट होता है कि आपने अब तक जो सीखा है उसका टेस्ट होगा आपका. और इसी मॉक टेस्ट से आई विल आल्सो कम टू नो एंड कंपनी विल आल्सो कम टू नो कि आपने अब तक क्या सीखा है. अगर किसी कॉन्सेप्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो कॉन्सेप्ट आपको दोबारा से करवाया जाएगा. लाइक जैसे स्कूल लेवल पे पेपर्स होते हैं, पेपर से पता चलता है कि बच्चे को कितना अभी तक लर्न हुआ है. टेस्ट होते हैं, क्लास वाइज जो टेस्ट होते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग ही पता चलता है कि कितना बच्चे को कितना समझ में आया. ओके मैम. ठीक है, तो आपके मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे एंड फ्राइडे 5 days क्लास होगी, और इन 5 days में आपको जो भी पढ़ाया जाएगा, जो भी आपको टॉपिक्स करवाए जाएंगे, उसका सैटरडे को एक स्मॉल टेस्ट होगा. ओके ठीक है. उस टेस्ट से आपको भी पता चलेगा कि आप अब तक कौन से लेवल पे पहुंच गए हैं, और आपके ट्रेनर को भी पता चलेगा कि अभी तक उसने कौन सा लेवल अचीव कर लिया. ट्रेनर का लेवल कैसे अचीव होता है? जब तक बच्चे का लेवल नहीं अचीव होता. लाइक अगर स्टूडेंट्स का लेवल नहीं अचीव होता तो ट्रेनर्स का भी लेवल अचीव नहीं होता. ठीक है, तो आपको भी उस टेस्ट से आपका लेवल पता चलेगा, और ट्रेनर को पता चलेगा कि बच्चे को इस कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है, तो ट्रेनर विल वर्क मोर ऑन यू. आप पे और काम किया जाएगा ताकि आप उसमें उस टॉपिक में एक्सेल कर सको. ओके, देन इज स्पीकिंग. In your everyday class, half an hour will be your speaking time. 1 hour will be your conceptual learning, जो आपको concepts करवाए जाएंगे basic English के, that will be conceptual learning. That part will be called conceptual learning, and half an hour will be kept for your speaking skills. Okay. ठीक है, conceptual learning तभी हो पाएगी अगर आपकी स्पीकिंग स्किल्स डेवलप होंगे. क्योंकि अगर आप पब्लिक में कुछ भी बात अपनी शेयर करते हो, अपने व्यूज शेयर करते हो, तो उन्होंने आपकी रिटन इंग्लिश नहीं देखनी. वो तो आप द वे यू विल स्पीक यू विल बी जज्ड. ठीक है, तो आपकी स्पीकिंग स्किल्स पे प्रॉपर वर्क किया जाएगा. दैट विल बी योर everyday routine from day 1 to last day of your course. So next is
basic online structure. Journey from week first, like from very first week, mock discussion plus speaking. As I have already told you that speaking will be a part of regular teaching. ठीक है, आपको एक proper topic दिया जाएगा and you have to speak for 2 to 3 minutes on that topic. Next is Tuesday, grammar plus speaking. On Tuesday we will have grammar session and again speaking session. Wednesday, personality development plus speaking. Like I will be giving proper emphasis on your personality development also. सिर्फ आपको English सिखाने तक का ही नहीं मतलब है, आपकी overall personality develop भी की जाएगी. How to walk, how to behave. Okay. Next is yes. Thursday, presentation skills plus speaking. How you have to present yourself in front of others. That is called presentation skills. Next is on Friday we will have listening session plus grammar session. Listening session will be like a small recording will be given to you. You have to listen that very carefully. अच्छे से आपने वो audio सुननी है. Then you have to give answers accordingly. Okay. Okay, ma'am. और ये सब ये सारे points आपको सिर्फ basic English के ही नहीं हैं. These points are going to help you in your IELTS. Like everybody has a dream to go abroad. Yes na? To abroad jaane ke liye, as we are not natives of English speaking countries, hum English hum bol sakte hain, but hum us country se nahi belong karte jahan pe English hi boli jati hai regular. This you might be knowing. Aapko bhi pata hai ki India is the country jahan pe English har time nahi boli jati. Yes, are you agree? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, na? I agree with you. Thank you, beta. So, like for moving abroad, we have to appear in IELTS exam. Okay. IELTS exam के लिए आपको ये सारी skills बहुत helpful रहेंगे. Okay. लाइक आपकी लिसनिंग भी डेवलप हो रही है आपकी बेसिक इंग्लिश में, आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स डेवलप हो रही हैं, देन योर पर्सनालिटी डेवलपमेंट इज आल्सो बीइंग डन, योर स्पीकिंग स्किल्स विल बी योर पार्ट ऑफ डेली लाइफ. एंड अगर आपकी स्पीकिंग स्किल्स आपको हम इतना मोटिवेट कर देंगे कि आपको लगेगा कि आपने इंग्लिश में ही बात करनी है. ओके, देन अगेन ऑन सैटरडे there will be a mock test and there will be small activities side by side. Okay. On all the weekdays there will be small activities organized side by side, jisse aapki learning bhi interesting hogi aur aapka man karega ki yes I have to join this class every day without missing any day. This assurance I can give you that you will be very happy by joining this class. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. So, next is learning management system. This learning management system is LMS. LMS is like we can proudly say that we belong to an institute who is giving learning management system in India.
लाइक पूरे इंडिया में ये सिस्टम अभी किसी और कंपनी ने, किसी और इंस्टीट्यूट ने स्टार्ट नहीं किया, विच वी आर प्रोवाइडिंग यू एट विन योर इंग्लिश. थ्रू दिस सिस्टम आपकी यूजर आईडी एंड पासवर्ड विल बी सेव्ड विद अस. और आप यहाँ पे अपना, नाउ सी, आर यू एबल टू सी माय एरो? यस मैम. यस मैम. ठीक है, आपको यहाँ पे यूजर नेम एंड ईमेल एड्रेस यू हैव टू फिल, देन पासवर्ड, देन यू विल गेट एक्सेस टू योर रिकॉर्डेड सेशंस, योर असाइनमेंट्स, योर क्विज, मॉक टेस्ट एंड ग्रामर सेशंस, एंड दीज थिंग्स विल बी रेडिली अवेलेबल. आप कुछ इस टाइम पे भी लगे, आप यहाँ पे LMS के अंडर आप अपना रजिस्टर ईमेल आईडी लॉग इन करके आप इसको एक्सेस कर सकते हैं. योर अकाउंट विल बी मेड हेयर, लाइक हेयर, आर यू एबल टू सी दिस अकाउंट, करण वर्मा, आर यू एबल टू सी दिस? यस मैम. So similarly, your account will also be created on LMS. This will be really beneficial for you. आप सबके लिए बहुत फायदा होगा. अगर आप कभी late night English की कुछ assignment कर रहे हो और उस time पे आपको लगता है कि इस time पे किसी को call नहीं कर सकते, तो आप अपने account में login करके उस material की queries solve कर सकते हो अपनी. Next is types of English in the course. Like this is our first stage, everyday life. That is normal level. आज हम इस stage पे खड़े हैं, everyday life. Yes? Yes, ma'am. We are on this stage, normal level पे हैं हम, जहाँ पे हम English समझ सकते हैं but हम बोल नहीं सकते. ठीक है, एंड थ्रू दिस यू विल कम टू बिजनेस एंड प्रोफेशनल लेवल. अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हो देन यू विल बी ऑन प्रोफेशनल लेवल. आप इंग्लिश अच्छे से बोल सकते हो, समझ सकते हो, अच्छे से कन्वर्ट कर सकते हो इन इंग्लिश. एंड नेक्स्ट इज प्रोफेशनल इंटरमीडिएट लेवल. हियर to reach this point you have to give your 100% or 100% dene ke liye agar hum kahe ki mujhe 1 week mein english bolni aa jaye ya koi 10 days mein english bolni aa jaye, so that is not possible. aapko proper course join karna padega. aur I know course har like every institute is giving, but as per Win Your English Institute, I can give you this assurity that definitely you will come to professional intermediate level, जहाँ पे आप खुद fluent English बोल सकते हो. आपको hesitation नहीं होगी कि मैंने किसी higher authority वाले बंदे से बात करनी है तो मुझे तो English नहीं आती. Next is we will work on your speaking skills like how to deal in with the public, how to develop your public speaking skills. agar hame kisi meeting mein bolna hai, kisi function mein bolna hai, to uske liye aapke speaking skills properly developed hone chahiye. theek hai, like kai bari hame aisa hota hai ki hame school timings mein apne स्कूल लाइफ में फंक्शंस में पार्टिसिपेट करने का चांस नहीं मिलता, स्टेज पे आने का चांस नहीं मिलता, जिसकी वजह से वी फील लिटिल डम्प, हमारे पास कॉन्फिडेंस की कमी होती है. बट हियर वी विल वर्क ऑन योर स्पीकिंग स्किल्स, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, आपको लगेगा कि यस कॉन्फिडेंटली आई कैन टॉक टू एनीवन. कोई भी आ जाए मेरे आगे, वेदर इट कैन बी अ प्रिंसिपल, वेदर इट कैन बी एनी प्रोफेशनल, आई कैन टॉक टू दैट पर्सन वेरी कॉन्फिडेंटली.
Okay? Yes, ma'am. Next is your writing skills. Now, writing skills will be helpful to you by writing good English. आप अपने articles publish करवा सकते हो. आप अपने कोई poem लिख सकते हो. आप अपने कोई quotations लिख सकते हो. अगर आपने किसी को letter forward करनी है, but आपको ये नहीं पता कि उस letter में लिखना क्या है. Like nowadays English is in the trend. अगर आपने किसी को mail भी भेजनी है, किसी company को mail भेजनी है, किसी को complaint letter भेजनी है, तो उसके लिए आपको English में लिखना पड़ेगा. Yes, am I right? Yes, ma'am. ठीक है, अगर but कई बार situations क्या होती हैं, हमें English नहीं लिखनी आती, तो हमारी problem हमारे पास ही रह जाती है. We are not able to get solution. हमारी problem का solution नहीं मिलता क्योंकि हम उसको express नहीं कर सकते. We don't have words to express. एक हमें कई बार ऐसी वोकैबुलरी नहीं पता होती कि मैं अपनी लेटर में ऐसा क्या लिखूं कि मेरी लेटर का सोल्यूशन मुझे मिल जाए, मेरी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मुझे मिल जाए. सो फॉर दिस आई विल बी वर्किंग ऑन योर राइटिंग स्किल्स ऑल्सो. आपको रेगुलर वोकैबुलरी वर्ड्स दिए जाएंगे और एक वर्ड का आगे आपको सिनोनिम्स दिए जाएंगे. लाइक एक वर्ड को आप कितने वेज में यूज कर सकते हो और उस वर्ड के और क्या क्या वर्ड्स हैं. Okay. अगर आपने किसी को मैसेज ही भेजना है, लाइक एवरी टाइम अगर आप लिखो ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, तो सेकंड पर्सन विल थिंक कि इसको तो ब्यूटीफुल के अलावा कोई और वर्ड पता ही नहीं है. यस ना? तो अगर आप ब्यूटीफुल के आगे और सिनोनिम्स लर्न कर लोगे, आपकी माइंड में ये और वर्ड्स इंक्लूड किए जाएंगे, तो लाइक यू विल हैव गुड इम्पैक्ट ऑन अदर्स माइंड. तो दूसरे बंदे को भी लगेगा कि यस इस बंदे के पास तो बहुत सारे वर्ड्स हैं, इसकी तो वोकैबुलरी स्किल्स बहुत हाई हैं. ओके, सो प्रॉपर विल बी डन ऑन योर राइटिंग स्किल्स. नेक्स्ट इज लिसनिंग स्किल्स. व्हाट आर लिसनिंग स्किल्स? लिसनिंग, पता है किसी को लिसनिंग स्किल्स? डू यू नो? यस मैम. हाँ जी, वी लिसन ऑडियो स्क्रिप्ट. हाँ जी. एंड हाँ जी, गिव आंसर. ओके, एंड देयर इज वन मोर पार्टिसिपेंट आई थिंक सो. Actually, carefully hear someone, some audio clip and other some like that and understand them. I think so. Yes, listening skills are like, अगर हम किसी की गुड इंग्लिश सुन रहे हैं, अगर हम किसी दूसरी कंट्री में जा रहे हैं या हम किसी ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, लाइक अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में पंजाबी कॉमन है, बट अगर हम पंजाब से बाहर किसी और स्टेट में जा रहे हैं और वो इंग्लिश में बात कर रहे हैं, कुछ अनाउंसमेंट इंग्लिश में हो रही है, तो हमें समझ ही नहीं आता कि क्या अनाउंसमेंट हो रही है. तो दूसरों से पूछते हैं कि क्या अनाउंसमेंट हो रही है, प्लीज मुझे बता दीजिए. यही ऐसे ही होता है ना, प्लीज मैनू दस दे उन्हें की क्या की अनाउंसमेंट हुई है, ऐसा ही होता है. ठीक है, तो लिसनिंग स्किल्स में आपको प्रॉपर ऑडियोज सुनाई जाएंगी और उससे फिर आपसे आंसर लिए जाएंगे कि आपको क्या लगता है कि क्या अनाउंसमेंट हुई है. कई बारी ऑल ऑफ सडन, सपोज आप कहीं मूवी देखने गए हैं, वहां पे कोई ऑल ऑफ सडन कोई इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट होती है, ये आपको भी पता है. लाइक अगर हम किसी, चाहे वो हम पंजाब की ही बात कर रहे हैं, अगर पंजाब में भी हम कहीं मूवी देखने जा रहे हैं तो मूवी थिएटर्स में इंग्लिश में कोई अनाउंसमेंट होती है. चाहे हम टिकट काउंटर्स पे देखें, चाहे हम किसी अंदर हॉल में देखें, तो अनाउंसमेंट इज मेड इन इंग्लिश, है ना. तो फिर हम उस अनाउंसमेंट से कैसे रिएक्ट करते हैं, अगर हमें समझ नहीं आता तो हम दूसरे लोगों को देखते हैं, दूसरे लोग क्या कर रहे हैं तो हम भी वैसे करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हमें तो समझ नहीं आया कि इंग्लिश में क्या बोला. बट हेयर योर लिसनिंग स्किल्स विल ऑल्सो बी वेल्ड. दूसरों को देखने के बजाय आप खुद ट्रेंड सेटर बनोगे, लोग आपको देख के चलेंगे कि यस इस बात का ये मतलब था और ऐसे करना है. देन यू विल गेट लॉट ऑफ हैप्पीनेस.
अगर आपके लिसनिंग स्किल्स डेवलप हो जाते हैं. नेक्स्ट इज ग्रामेटिकल रेंज एंड एक्यूरेसी. कई बार हमें यही नहीं पता चलता कि हमने कल की बात करें, लाइक जो कल निकल गया दैट इज वॉज, और हम आज की बात कर रहे हैं. लाइक अगर मैं बोलूं आई, अगर मैं कल की बात कर रही हूँ आई एम प्रेजेंट यस्टरडे. अब ये देखो कि सेंटेंस में गलत क्या है. आई एम प्रेजेंट यस्टरडे. आई वॉज am is wrong ना. am is wrong क्योंकि yes, मैं yesterday भी यूज कर रही हूँ और am भी यूज कर रही हूँ. am present के साथ यूज होता है but yesterday past के साथ यूज होता है. बट कई बार हम इंग्लिश बोलने के चक्कर में अपने सेंटेंसेस पे नहीं ध्यान रख पाते. कई बार हम बॉय को गर्ल बोल देते हैं, लाइक ही हैज हर कार. पहले हम ही बोल रहे हैं बाद में हर बोल रहे हैं, है ना. तो जब हम जल्दी बोलने की कोशिश करते हैं तो हमें ये पता ही नहीं लगता कि हम कौन से ग्रामेटिकल एरर्स कर रहे हैं. अगर आपको हिंदी में प्रॉब्लम है तो मैं पंजाबी में भी कन्वर्स कर सकती हूँ. नो प्रॉब्लम है. नो प्रॉब्लम, ओके दैट्स गुड. ठीक है, तो योर ग्रामेटिकल रेंज एंड एक्यूरेसी विल बी वर्क्ड हियर. आपको प्रॉपर ग्रामेटिकल रूल्स सिखाए जाएंगे जिससे आप अपनी एक्यूरेसी करेक्ट कर सकते हो. एक्यूरेसी मीन्स बिल्कुल करेक्ट. ओके, इज इट क्लियर? ओके मैम. यस मैम. अप टू दिस मच डू यू हैव एनी डाउट? नो मैम. राइट नाउ नो मैम. ओके, सो कैन आई प्रोसीड फर्दर? आगे बताऊं मैं आपको? Yes, ma'am, please. Yes, ma'am. So, here, I will be working on your parts of speech. According to parts of speech, I will be working on your nouns, pronouns, verbs, adjectives, articles, adverb, preposition, conjunction, and interjections. Like, आपको प्रॉपर डेफिनेशंस के साथ आपके माइंड में ये सेट किया जाएगा कि यस दिस वर्ड इज अ नाउन, दिस वर्ड इज प्रेपोजिशन, नाउन कहाँ पे यूज करते हैं, एडवर्ब कहाँ यूज करते हैं, देन वेयर टू यूज प्रोनाउन. आपको ये सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से क्लियर किए जाएंगे, टॉपिक वाइज क्लियर किए जाएंगे, ताकि आप कुछ भी इसमें मिक्सअप ना कर पाओ और आपकी इंग्लिश पे होल्ड अच्छा बन जाए. Okay, these are the parts of speech. These are the basic content of your English language. अगर आपको इन सब चीजों का अच्छे से यूज करना आता है तो आपकी इंग्लिश विल बी वेरी फ्लुएंट. आप अच्छे से इंग्लिश बोल पाओगे अगर आप इस कंटेंट को अच्छे से अपने माइंड में सेटअप कर दो. और ये वर्क कैसे होगा आप पे, आई विल बी डिस्कसिंग टॉपिक्स डे वाइज. ठीक है, देन प्रॉपर वर्कशीट्स विल बी गिवन टू यू. उसके बाद आपका मॉक टेस्ट होगा इन्हीं टॉपिक्स से रिलेटेड. ओके मैम. लाइक मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमें यही नहीं पता होता कि आर्टिकल्स क्या होते हैं, कहाँ पे ए यूज करना है, कहाँ एन यूज करना है और कहाँ द यूज करना है. आई एम जस्ट गिविंग यू एग्जाम्पल. ओके, ठीक है, मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल बता रही हूँ कि हमें ये नहीं पता होता कि हम कहाँ पे ए यूज कर रहे हैं, कहाँ पे एन यूज कर रहे हैं एंड कहाँ पे हम द यूज कर रहे हैं. तो इस पे आपको प्रॉपर वर्क करवाया जाएगा. एवरीडे टास्क विल बी गिवन टू यू फॉर ऑल दीज कंटेंट्स. So next is, if we start with noun, what is a noun? We are surrounded by all the nouns. हमारे आसपास सारे ही nouns हैं. Nouns क्या होते हैं? Noun describes a person, place, thing, idea or
एनिमल, लाइक हर चीज का कोई ना कोई नेम होता है, कोई भी चीज ऐसी नहीं है जिसका कोई नेम ना हो। आपको अगर कोई ऐसी चीज पता है जिसका नेम ना हो तो आप प्लीज मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। यस आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर। कोई ऐसी चीज है आपकी नॉलेज में जिसका कोई नेम ना हो? नो मैम। नो मैम। सो वी कैन से वी आर सराउंडेड बाय ऑल द नाउन्स। हमारे आसपास जितनी भी चीजें हैं वो सारी क्या हैं? नाउन्स हैं। नाउन। ठीक है। सो फ्यू एग्जांपल्स आर गिवन हियर, आर्टिस्ट, रेस्टोरेंट। अब ये देखिए, आप इस वर्ड को बोल के बताइए, सेकंड वाले वर्ड को, इसको आप कैसे बोलते हो? रेस्टोरेंट। यस, एक और है, आप भी प्लीज बोल के बताए। रेस्टोरेंट मैम। ठीक है, बट इसको हम गुड इंग्लिश में इस वर्ड को कैसे बोलते हैं? रेस्टोरेंट। जो लास्ट वाला टी है वो साइलेंट है। रेस्टोरेंट। रेस्टोरेंट। ठीक है, तो लाइक आपकी इंग्लिश पे भी वर्क किया जाएगा जिसपे आप गुड इंग्लिश के मास्टर्स बन जाएंगे। आपको हर वर्ड की प्रोनाउंसिएशन बताई जाएगी। नेक्स्ट वर्ड बोल के बताएंगे प्लीज आप? कंप्यूटर। कंप्यूटर। इट इज कंप्यूटर। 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 नेक्स्ट समर। समर। प्लीज डोंट हेजिटेट। आप जितना हेजिटेशन फील करोगे आप ओपनली बोलो। ये क्लास आप क्यों ज्वाइन कर रहे हो? ताकि आपको इंग्लिश बोलनी आए। डोंट हेजिटेट योरसेल्फ। दिस वर्ड इज समर। आर की आवाज बहुत कम आ रही है। ठीक है, व्हेनेवर यू विल ज्वाइन द क्लास आई विल टेल यू कि कब आर की साउंड शॉर्ट होती है, कब आर हैज अ लॉन्ग साउंड। I will tell you all these techniques. Okay. आपको सारी टिप्स बताई जाएंगी। Next is beagle. Beagle. Ma'am, what is the meaning of beagle? Computer. Am I audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Beagle is a kind of dog. जैसे dog की अलग अलग types होती हैं, breed होती है, तो beagle is a kind of dog. Next is verb. Verb expresses action or state of being. वर्ब से हमें क्या पता चलता है कि हमारा एक्शन क्या है? आई एम टीचिंग। सो व्हाट इज अ वर्ब हियर? टीचिंग इज अ वर्ब। टीचिंग। मैं आपको पढ़ा रही हूँ। यू आर लिसनिंग। व्हाट इज अ वर्ब हियर? लिसनिंग। लिसनिंग। ओके, माय फादर गोज टू द ऑफिस। गोज। गोज। आपको कैसे पता चला कि गोज इज द वर्ब? क्योंकि इसमें आपको पता चल रहा है एक्शन क्या हो रहा है। ठीक है, सो हियर आर अगेन सम एग्जांपल्स आर गिवन। रिलैक्स, ट्रिकल, स्कीइंग, वांट, इज, वाज, शुड। देयर आर मोर हेल्पिंग वर्ब्स। नेक्स्ट इज एडजेक्टिव। एडजेक्टिव। एडजेक्टिव डिस्क्राइब्स अ नाउन। लाइक अगर हमने किसी चीज की या किसी ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी बतानी है, किसी आइडिया की हमने क्वालिटी बतानी है, देन वी यूज एडजेक्टिव। ओके, लाइक आई हैव सीन अ मोटिवेशनल मूवी। मूवी इज अ नाउन। मोटिवेशनल एडजेक्टिव। मोटिवेशनल। मोटिवेशनल इज एडजेक्टिव।
Have is a adjective. What is have? Helping verb. Yes, have is helping a helping verb. And I is a subject. Subject. What else we can say? Verb. Yes, I is a noun. Okay, yes ma'am. Like maine ek motivational movie dekhi. I can be used as a pronoun also. Yes ma'am. Theek hai, agar like if I say Ritika is a teacher. Ritika is our master train. So what is a noun here? Ritika. Ritika is the noun. There is one more noun. Master trainer. Teacher. Yes, master trainer, teacher. These are the nouns. Okay, now if I say Miss Ritika is our master trainer. She is PhD in English. Ritika noun. Ritika noun. Yes. Master trainer noun. Yes. She is pronoun. She is a pronoun. Pronoun. Pronoun नहीं बोलते. It is to be spoken as pronoun. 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 ठीक है. Like आपके English पे I will be working on all the words. आपको proper phonetics will be given. कि आप उस वर्ड को प्रॉपरली कैसे बोल सकते हो. ठीक है. ओके. सो एडजेक्टिव्स. एडजेक्टिव्स आर द वर्ड्स व्हिच डिस्क्राइब्स अ नाउन. नाउन की क्वालिटी बताते हैं. ओके. नेक्स्ट इज एडवर्ब. एडवर्ब डिस्क्राइब्स एन एक्शन और एडजेक्टिव. Like adverb से हमें पता चलता है कि this action has been taken place when and where and how. कैसे हुआ ये हमें उसकी quality पता चलती है. जो action हुआ we will come to know about the quality of the verb. Like I am happily reading this paper. Happily. Happily is a adverb. Adverb. Adverb नहीं होता. Adverb. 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 Yes. ठीक है. तो इसके लिए भी आपको proper worksheets दी जाएंगी. Okay. And along with worksheets, you will be doing activities also. Next is conjunction. Conjunctions are the words which connects sentences or phrases. Conjunctions क्या होते हैं? Like these are the words जो sentences को join करते हैं. Yes ma'am. कई बार हमें ऐसा होता है कि हम बार बार new line से नहीं start कर सकते. So to remove those full stops we have to start with the conjunction part. Two sentences ko join karne ke liye we use conjunctions and there are many conjunctions. You will be given a proper list of all the conjunctions. Theek hai, aapko proper list bhi milegi. Next is pronoun. Pronoun takes the place of a noun. Like if we start a sentence with a noun, then to define that noun, we can use pronoun. Noun को हम बार बार नहीं use कर सकते. Like if I say Miss Rupinder is a housewife, Miss Rupinder is a this, Miss Rupinder is a this, Miss Rupinder is a this. So this will make little awkward situation. ठीक है. यस मैम. अगर हम बोलें, अगर आई एम गिविंग यू एग्जांपल्स, ठीक है. अगर हम बोलें मिस रुपेंदर इज अ हाउसवाइफ, शी कुक्स टेस्टी फूड,
she takes care of her family. Like बार बार अगर हम रुपिंदर रुपिंदर बोलेंगे तो हर किसी को ये लगेगा कि ये तो बार बार अपने बारे में बता रही है, बार बार अपना नाम जा रही है. और फैमिलीज में ऐसा होता है, अगर हम अपना नेम बार बार लेते हैं तो हर किसी को ये लगता है कि अपने नाम की अकड़ मार रही है. ऐसा ही होता है. So, yes, pronouns are the words which are used in place of nouns. Next is prepositions. Shows the relationship of a noun to another. Preposition से हमें पता चलता है कि like where is the noun, and this is the most confusing task. प्रेपोजिशन से अगर हम करेक्ट प्रेपोजिशन नहीं यूज करते तो हमारे सेंटेंस का मीनिंग ही पता नहीं क्या बन जाता है. यस ना, इसके लिए आपको प्रॉपर प्रैक्टिस करवाई जाएगी हाउ टू यूज प्रेपोजिशंस इन योर डेली लाइफ. दिस इज द मोस्ट कंफ्यूजिंग कॉर्नर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज. यस मैम. नेक्स्ट इज आर्टिकल. थ्री वर्ड्स that sign that signal a noun, the, a and an. ये हमें nouns की position बताते हैं. If the noun is very specific तब हम उसके साथ an use कर, then we use the with that noun. If noun is started with any vowel words then an is to be used. And for consonants we use a. Next is interjections. Word, phrases or sound used with an. Like जब हम अपने expressions बताते हैं, cool, goodness, yeah, no, ouch, अगर हम अपने expressions बताते हैं, अपनी feelings बताते हैं, so these are called interjections. So up to this much everything was clear? Yes ma'am. What yes, all ma'am. Grammar works for? So now there are some useful tips to learn English language. English language seekhne is not very difficult, but it is not very easy also. अगर हम ये कह सकते हैं कि अगर हम कोई लैंग्वेज हमने सीखनी है तो बहुत ईजी है. लाइक पंजाबी हमारी नेटिव लैंग्वेज है, हमारी रीजनल लैंग्वेज है. जब से हमने बोलना स्टार्ट किया है तो हम पंजाबी में ही बोल रहे हैं. Yes, ma'am? Yes. So, but English is also a language which is not difficult. Isko seekhna mushkil nahi hai. But on the other way, it is not easy also. Uske liye aapko regular practice chahiye. Yes, ma'am. Listen to English every day. Listen to English radio. Like nowadays, you can listen this English news on your phone. English news अगर आप अपने फोन पे भी सुनोगे तो आपको पता चलेगा कि good English कैसे बोली जाती है या good English कैसे सुनी जाती है. Okay? Yes. Next is okay, ma'am. Start using simple and easy English vocabulary at your home. आई नो कि सबके घर में ऐसा एटमॉस्फेयर नहीं होता जहां पे इंग्लिश में बात की जाए. यस मैम. यस, सबके घर में ऐसा एटमॉस्फेयर नहीं होता, बट वी कैन क्रिएट दैट एटमॉस्फेयर. हम स्मॉल स्मॉल वर्ड्स के साथ ऐसा एटमॉस्फेयर बना सकते हैं अपनी इंग्लिश वोकैबुलरी को एनहांस करने के लिए. और वो कैसे होगा? इफ यू विल स्टार्ट यूजिंग सिंपल एंड ईजी इंग्लिश वोकैबुलरी वर्ड्स. अगर आप छोटे वर्ड से भी शुरू करोगे देन यू विल हैव गुड होल्ड ऑन योर इंग्लिश. ओके मैम. नेक्स्ट इज मेक एन
English speaking friend. Try to converse with her in English. आप अपना कोई एक ऐसा फ्रेंड बनाएं, और यू कैन मेक मी योर फ्रेंड जिसके साथ आप इंग्लिश में बात करने की ट्राई कर सको. ठीक है, ये मत सोचो कि मुझे इंग्लिश नहीं आती या मैं तो गलत इंग्लिश बोलती हूँ तो मेरे फ्रेंड को क्या लगेगा. बट ये सोचो कि भी इंग्लिश मुझे आती है, क्या पता मेरे फ्रेंड को ना आती हो, ये सोचो आप. ओके ठीक है. और इफ यू कैन मेक योर इंग्लिश स्पीकिंग फ्रेंड, लाइक आपका फ्रेंड आपको गाइड करेगा कि आपने ये वर्ड यहाँ पे गलत बोला है, इसको ऐसे नहीं दूसरी तरह से बोलते हैं. ठीक है, आप इस सेंटेंस को दो वेज में ट्रीट कर सकते हो. ओके ओके. नेक्स्ट इज रीड इंग्लिश स्टोरीज, स्टार्ट विद चिल्ड्रंस बुक. डोंट थिंक कि अब तो हम बड़े हो गए, बच्चों की बुक्स पढ़ के हमने क्या करना है, हमारा तो कोई मतलब नहीं है बच्चों की बुक्स पढ़ने का. बट उन बच्चों की बुक्स में भी आपको बहुत सारे वर्ड्स ऐसे मिलेंगे जो आपने पहले नहीं पढ़े हैं, या अगर आपने पढ़े हैं तो आपके माइंड से वो स्किप हो गए हैं. अगर आप स्टोरीज में ही पढ़ोगे तो स्टोरीज में ही आपको बहुत सारे वर्ड्स ऐसे मिलेंगे जिससे आपको न्यू इंग्लिश वर्ड्स की वोकैबुलरी आपकी बिल्ड हो जाएगी. नेक्स्ट इज रीड एटलीस्ट वन पैराग्राफ ऑफ इंग्लिश न्यूज़पेपर एंड ट्राई टू कॉम्प्रिहेंड इट्स मीनिंग. आप अपने घर में इंग्लिश न्यूज़पेपर सब्सक्राइब करवा सकते हो, इंग्लिश न्यूज़पेपर की कॉपी लगवा सकते हो. ठीक है, उसके बाद आई एम नॉट सेइंग क्योंकि आपने पूरा इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ना है, इतना टाइम किसी के पास भी नहीं होगा कि आप पूरा का पूरा पेपर पढ़ लो इंग्लिश में. यस ना, एम आई राइट? यस यू आर राइट. यस, सो आई एम जस्ट सेइंग यू हैव टू रीड वन पैराग्राफ. एक पैराग्राफ इंग्लिश का रीड करो न्यूज़पेपर से और फिर उस बात को समझो कि इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है. यस मैम. ठीक है, कॉम्प्रिहेंड मतलब उस पैराग्राफ का मीनिंग समझो कि इस पैराग्राफ में राइटर ने क्या बोला है या कौन सी न्यूज हाईलाइट हुई है, आपको उससे पता चलेगा. ओके. राइट डाउन न्यू वर्ड्स यू कम अक्रॉस इन योर डेली लाइफ. एक न्यू वर्ड्स आप कहीं लिखने शुरू कर दो. यू कैन मेक अ स्मॉल नोटबुक जिसको आप अपने डिक्शनरी भी यूज कर सकते हो. ठीक है, स्टार्टिंग में आप न्यू वर्ड्स अपने एक नोटबुक में लिखने शुरू करो जो आपको डेली लाइफ में लगता है कि ये वर्ड आज मैंने पहली बार ही सुना है या ये वर्ड बार बार यूज होता है तो मैं इस वर्ड को अपनी डायरी में लिख लूं ताकि मुझे भूले नहीं. नेक्स्ट इज स्टार्ट अ नोटबुक फॉर न्यू वर्ड्स एंड ट्राई टू फ्रेम सेंटेंसेस ऑफ दोज वर्ड्स. अब आपने वर्ड तो लिख लिया बट वो वर्ड का करना क्या है हमें ये भी तो पता होना चाहिए. यस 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 मैम. वर्ड लिखने से कुछ नहीं होगा, वर्ड लिखने के लिए तो मैं आपको एक बड़ी सारी लिस्ट भी दे दूंगी, बट उस वर्ड को यूज कैसे करना है हमें ये भी पता होना चाहिए. लाइक इफ यू हैव रिटन एनी वर्ड लाइक राइम या रिलैक्स, चलो ठीक है हम रिलैक्स वर्ड अगर हम लिख रहे हैं अपनी डायरी में तो उस रिलैक्स वर्ड को यूज कैसे करना हमने. उस रिलैक्स वर्ड के साथ आप कम से कम 5 सेंटेंसेस भी अगर आप बनाओगे तो आपकी इंग्लिश डेवलप होनी शुरू हो जाएगी. ओके मैम. ओके मैम. और अगर आपको लगता है कि आपके सेंटेंसेस में कोई प्रॉब्लम है या हमें कैसे पता चलेगा कि मैंने ये ठीक सेंटेंस बनाया है या नहीं बनाया तो आप अपने वो वर्ड्स की पिक्चर मुझे भेज सकते हो तो मैं आपको उसमें बता दूंगी कि इस सेंटेंस में प्रेपोजिशन रॉन्ग है या मिसिंग है, नाउन रॉन्ग है या मिसिंग है. आई कैन गाइड यू इन दैट वे. ओके मैम. ठीक है, और फिर वही सेंटेंसेस को आप अपने डेली लाइफ में यूज करो. ओके. Next is remove the phobia that English is a very difficult language to speak. अपने माइंड से ये निकाल दो कि इंग्लिश बहुत ही मुश्किल लैंग्वेज है बोलने के लिए, मैं तो बोल ही नहीं सकती. Remove this phobia.
ठीक है, अगर आप पॉजिटिविटी के साथ स्टार्ट करोगे तो पॉजिटिविटी विल ऑलवेज वर्क. यस, पॉजिटिविटी कैन क्रिएट मिरेकल. अगर हम किसी टॉपिक पे सोचते हैं कि यस मुझे तो ये करना है तो वो होके ही रहता है अगर हम अपनी पॉजिटिव एफर्मेशन देते हैं. यस. नेक्स्ट इज स्टार्ट योर बेसिक कन्वर्सेशन विदाउट एनी हेजिटेशन. कोई आपको हेजिटेशन नहीं करनी है. अगर आप गलत पे इंग्लिश बोल रहे तो कोई आपको उसकी सजा नहीं दे सकता. यस मैम. यस, आपको उसकी कोई पनिशमेंट नहीं मिलेगी अगर आप गलत इंग्लिश पे बोल रहे हो. बट आप ट्राई तो करो. यस. और ट्राई करने के लिए आपको बेसिक कन्वर्सेशन अपनी जो आप छोटे छोटे वर्ड्स यूज करते हो वही इंग्लिश में अगर आप स्टार्ट कर दोगे तो आपकी इंग्लिश लैंग्वेज डेवलप होनी शुरू हो जाएगी. दीज आर द बेसिक टिप्स आपको इंग्लिश लर्न करने में हेल्पफुल हैं ये वाले टिप्स. ओके ओके. यस मैम. सो थैंक यू. So now, can I have your views, what you have learned? Welcome, Ankita Sharma. You have joined later. Ankita Sharma. Ankita Sharma, are you there? So, do you have any query? यहाँ तक अगर आपको नहीं समझ में आया कोई टॉपिक आपको डाउटफुल लग रहा है कि हमें इंग्लिश में ये नहीं बताया गया तो आप प्लीज मुझे बता सकते हैं. Yes, ma'am, one question, please. हाँ जी. Ma'am, when you start your lecture, you say a word two or three times here at I can't speak that perfectly. What is the mean of that? Like, मुझे ये लगता है कि मैं अच्छे से नहीं बोल सकती. Perfectly means अच्छे से. Not ma'am, no perfectly. You said a word two or three times. That is hayaki, hayaki. Hesitation. No hesitation. That's mean is hesitation. Hesitation का मतलब होता है कि हमें कुछ बोलने में problem होना. Like कोई काम करने में हमें कोई problem होना. Hesitation means obstruction, obstacle. Okay. कोई problem आना. Okay. Fluently I said. Fluently मतलब बिना रुके English बोलना, बिना रुके अपनी language बोलना. Fluently. Okay ma'am. Ma'am, what is the meaning of phobia? कोई डर उसको ही बोलते हैं. हाँ जी, हाँ जी. Phobia means डर. Yes, ma'am, water phobia. ऐसी बोलेंगे अगर पानी से डर लगता है. और मैम नहीं मैम, वाटर फोबिया का अलग मीनिंग होता है. लाइक सारे फोबियाज की मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड करूंगी. ओके मैम. जिसमें आपको हर एक फोबिया का मीनिंग बताया जाएगा. अगर आपको पानी से डर लगता है तो उसका ये मीनिंग ये वर्ड होता है. अगर आपको बुक से डर लगता है, अगर आपको नाइफ से डर लगता है, अगर आपको आग से डर लगता है, तो वो सारे फोबियाज की मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड करूंगी. ओके मैम. सारे फोबियाज के अलग अलग नेम्स होते हैं. ओके मैम, थैंक यू. एनीथिंग एल्स डू यू वांट टू डिस्कस? नो मैम. इज इट क्लियर? यस मैम. यस मैम. सो व्हेन आर यू गोइंग टू जॉइन फॉर द क्लासेस? हैव यू ऑलरेडी एनरोल्ड? आपने अपना नेम रजिस्टर करवा दिया? यस मैम. यस मैम. ओके. कैन आई हैव अ वर्ड विद अंकिता शर्मा? अंकिता शर्मा, यस
Okay. So see you tomorrow at 5 o'clock. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Wish you good luck for your English language. Thank you, ma'am. ठीक है, आई कैन गिव यू दिस एश्योरिटी, आपको ये एश्योरेंस मैं दे सकती हूँ कि आपकी इंग्लिश प्रॉपरली डेवलप होगी. ओके ओके, सो बाय, टेक केयर. डू यू हैव एनी अदर क्वेरी, आपको कोई और डाउट है? नो मैम. थैंक यू सो मच. थैंक यू, वेलकम. Bye. Bye, ma'am. I'm also to be